देखेंगे ये छोटा सा साउंड सेंसर से इस एलईडी को कैसे ऑन किया जाता है, एक क्लिप या एक चुटकी में। चलो हम भी देखते हैं। Let's go. हमको चाहिएगा Arduino Uno, साउंड सेंसर और एक एलईडी। कनेक्शन करते हैं। Let's go. पहले ये साउंड सेंसर को लेके आपको ऐसे लगाना है, उसके बाद इसको कहाँ यहाँ लगाओ, हाँ ऐसे लगा देना है और आपका कनेक्शन कंप्लीट हो गया। साले का खोपड़ी तोड़ साले का। तो ये है ग्राउंड, ये है RGB, तो इसको कनेक्शन करते हैं। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे एनोड, ग्राउंड, VCC और डिनोड है। तो देख सकते हैं हमने सारे कनेक्शन कर लिए। हाँ लेकिन एनालॉग वाला नहीं किया, एनोड वाला ये, क्योंकि हम डिनोड का यूज़ करेगा। डिजिटल वाला डिजिटल पिन में घुसेगा आर्डिनो का। ग्राउंड को आर्डिनो का ग्राउंड से और RGB को 9, 10, 11 में लगाएं। को D2 पिन, डिजिटल आर्डिनो का D2 पिन में लगाना पड़ेगा। उसके बाद इसको VCC में, इसका प्लस VCC को आर्डिनो का VCC में और ग्राउंड को आर्डिनो का ग्राउंड में। बस कनेक्शन कंप्लीट। तो अभी हमने आर्डिनो को लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर दिया है। अभी कोड को रन करके देखता हूँ आर्डिनो में। ये कोड जिसको भी सही होगा वो कमेंट कर सकते हैं, मैं इसको PDF फाइल सेंड करूँगा। Wow. अभी टेस्ट करते हैं। Oh my God. सेंस हो रहा है। हमको जाके टूल्स में सीरियल मॉनिटर में देखना पड़ेगा कितना साउंड आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं 2-3 ज़्यादा आ रहा है ना गाइस, 2-3 और उसके बाद हम लोग का इन टीसल की नाम है 21 हो रहा है। ये देख सकते हैं आप 21 टीसल। इसको 23 करके देखता हूँ। ये देखो ऑटोमेटिक अभी भी सेंस हो रहा है। अपलोड करके देखता हूँ अभी दोस्त। अपलोड हो गया। अभी देखता हूँ गाइस, अभी भी ऑटोमेटिक ही हो रहा है। मेक इट 24 एंड अपलोड अगेन। नॉइस आ रहा है शायद ना बहुत। 25 करके देखता हूँ। इस बार गाइस सेंस नहीं हो रहा। हो गया। थोड़ा स्पीड लाउड साउंड चाहिए होगा इस बार गाइस, टीका होने के लिए इसको, क्योंकि हमने इसका इन टीशर्ट कितना लगा दिया, 25 मिनट डाल दिया टीशर्ट। उसके बाद इसका एरर फिक्स हो गया। अभी खुद बहुत सेंस नहीं होता है। अब जैसे कि स्पीड की बजाएगा तो सेंस, कोई भी लाउड साउंड अगर मैं जोर से बोलूँ हेलो गाइस, तो भी साउंड सेंस।